الرحمن الحميد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. تمام آمام زوق شوق محبت دنان بابا زب بلند دوشی دنان پیشو نہایت ہی محترم اور مکرم شافان محبوب کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، اللہ تبارک و تعالیٰ جل وعلا اور اس دے پیارے حبیب کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم دے بے پناہ احسانات اور کرم ہے، میرے مالک نے اپنی بارگاہ احدیت و سمدیت دے وچو سن توفیق بخشی ساڈے حضرت صاحب قبلہ دے یہ درینہ نسبت والے یہ دوست انہاں دے بزرگ انہاں دے گھر دے اندر بیٹھ کے تسی اسی سب جمع ہوئے، نیک ارادہ لے کے آئے گھر تو چلے کہ اللہ والیاں دا ذکر ہونا ہے، محفل ہونی ہے، حضور دا ذکر ہونا ہے، یہ عاجز بھی اور میں یہ اعتقاد اور یقین رکھنا کہ تسی بھی حصول برکت دے واسطے، اصلاح نفس، اصلاح احوال دے واسطے جدو بندہ چنگی مجلس وچ بیٹھدا ہے وہ چند گھڑیاں دا بیٹھنا بھی اتنا زبردست اثر رکھدا ہے۔ میرے کامل مرشد کریم نے فرمایا کہ جتھے 40 آدمی بیٹھا ہوئے او دے وچ ہک نہ ہک ایہو جہا ضرور ہوندا ہے جے دے دل وچ حضور دی محبت دا ذرہ، تے او دے صدقے او دی صحبت وچ بہن دی وجہ تو اللہ پاک سارے سنگتیاں دے اتے ساتھیاں اتے رحمت دی نظر فرماندا ہے۔ تو یقیناً بڑے نیک لوگ محراب و ممبر اور میرے سرکار دے دین دی نوکری دین والے بہت سارے دوست احباب علماء اللہ والے بیٹھے ہو، میں صرف 5-10 منٹ دی بات کرنی ہے، مہمان بیٹھے نے حفظ صاحب اور تسا ختم نہیں کرنا پروگرام، تسی پھر ماشاءاللہ بعد وچ اپنا اگر کوئی ذوق شوق ہوئے اپنا کوئی بیان شان والے سلسلے ہوئے تو تسی جاری رکھنا، میں بس 5-10 منٹ دی بات کر کے تے پھر اجازت لے ساں۔ تو میں عرض کرنا چاہ رہا ہاں جو 5-10 منٹ ایک دو گلاں عرض کرنیاں نے توجہ دے نال سماعت کرنا ہے۔ ملفوظات شریف دے اندر ساڈے دادا مرشد کریم نے ایک مقام تے فرمایا کہ بادشاہ ذوالقرنین ایک مقام تے اپنے گھوڑیاں دے نال اپنی فوج دے نال گزرے تو ایک تاریک غار دے وچ آپ دا گزر ہویا، جدو گھوڑے اس غار دے اندر یعنی دوسرے سائیڈ تے رستہ نکلدا سی، اس تاریک رستے دے اندر جدو داخل ہوئے تو بادشاہ نے جماعتیاں نو سنگیاں نو فوجیاں نو حکم دتا کہ اے جڑے سنگریزے پتھر گھوڑیاں دے سنباں دے نال لگ رہے نے اے میرا حکم ہے، جڑا جتنے چاہ سکے وہ چاہ لے۔ فوجی جنگاں دے مارے ہوئے تھکے ہوئے اکے ہوئے انہاں آکھیا اگے اپنے آپ نوں مسے لے کے ویندے پئے، اے ہن پتھر کون چاہے، کئی ایسے آئے کئی ویچ ایسے آئے کہ چلو بادشاہ نے کہہ دیتا ہے کوئی دو چار مٹھا
चालिए कई विच ऐसे आएं मेरे बेलियो ये ना बोरे भर ले जितना है को आंधे कुल आंधा आओ ना उतना है को गुंजाइश दे मुताबिक उन्हें उठा ले जदों वो अपनी मंजिल ते पहुंचे रोशनी हुई ते जदों उन हाथ खोले या थैले खोले या जेबां चू वो संग्रेज़े कड्ढे ते वेख के हैरान हो गए कि वो कीमती जवाहर है बादशाह दा तजर्बा एक्सपीरियंस है उन्हें पता कि कीमती चीज है जदों उसने हुक्म दिता जमात नू दोस्तां नू फौजियां नू संगियां नू भाई उठा लो इसे उन्हां दी फिर कैफियत तुहानूं दसणी है जे ना मुठ चाई उन्हां आख्या यार दूई मुठ क्यों ना भरी जे ना हिक जे भरी उन्हां आख्या दूई क्यों ना भरी जे ना हिक थैला चाया उन्हें आख्या दूआ थैला क्यों ना भरिया पर जे ना कुछ चा लिया कुछ अरमान चान कुछ सुकून चान में चलो कोई शायद लद्दी पर सब तू ज्यादा अफसुरदा ते परेशान हो आन जे ना कुछ ना चाहे मेरे दोस्ता सारी रात बह के मैं वाजो नसीहत करता रहा गल्ला करता रहा तो सुनाई रखा समझण दा इरादा ही ना हो इस दिल दे नाल ही ना असी बैठे हुए हो अपने बर्तन नू हमेशा भरिया होया समझिए और अपनी इसलाह वल ध्यान ही ना होवे साडा अपने कल्ब दी बेहतरी वल ध्यान ही ना होवे साडा बारहा जमात नू हजरत गंजे शक्कर रज़ी अल्लाह तआला दी गल सुनाई कुछ नवे चेहरे ने ताकि सबक याद हो जाए हजरत गरीब नवाज शेखुल इस्लाम हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसऊद गंजे शक्कर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु गरीब नवाज आप दे अहद मुबारक दे अंदर दिल्ली दे अंदर एक बहुत बड़ा बहस शिकन आदमी यानी उदे नाल जिहड़ा आदमी गल करदा वह किसी नूं गल करनी ना दे या इंज कह लो कि लोगों नूं लाजवाब कर दे पंज मिनट च उसने इंज दे कोई गल करनी हाजिर दिमागी नाल जवाब देना कि अगलिया चुप हो जाओ एक दिन बहुत सारे लोगों ने चुप कराई बैठा ते आखिर ते शेखी मारियोस जिन्होंने ना साड़ी जबान डींग मारियोस बड़ मारियोस बड़ी वड्डी ते मार के आदा मियां कोई होर भी है हुण तुहाडे विच जिहड़ा मेरे नाल बहस करे मेरे इलम दे सामने कोई मेरे इलम दा सानी होवे जिहड़ा मेरे नाल आवे ते मेरे नाल गल करे तुहानूं तां मैं वेखी बैठा कोई होर कढ लियाओ जदों ये गल की ते सारे चुप हो गए चुप तक कराई बैठा एक विचू बोलिया ते बोल के ते आदा है कि अलामा साहब हजरत बाबा साहब रहमतुल्लाह ताला दी सम लिया उन्हें कि हजूर गरीब नवाज दे नाल भी कदी जाके गल का मौका मिले हजूर गंजे शक्कर रज़ी अल्लाह ताला दा जो नामे पाक आया जिस तकबर जिस आकड़ और विड़ियाई जो बैठा ना जी उसे विड़ियाई नाल बोलिया आखन लगा ये कड़ी गल उना नाल भी कर लेने आ जाके गल सियाने लोग बैठे हो अंदाज तो समझ गए उसो भाई उदा अंदाज की आ ते उदा मतलब की आ चलो कोई गल नहीं उना नाल भी कर लेने आ कोई एडी गल एक दिन उसने इरादा किया सफर करके ते दिल्ली तो चलिया अयोध्या पाक पतन शरीफ के अंदर हाजिर होया अहबाब जानते ने जमात के दोस्त बात सुनते रहते मैं अक्सर अर्ज करना कि उस कमले नूं ये कोई ना पता कि वो वक्त किहड़ा हजूर दा हजरत ख्वाजा निजामुद्दीन महबूब इलाही रजी अल्लाह तआला आप जैसा जवान ये ना दे सामने दिल्ली के सारे आलिम कन्न नप पैंदे आ वो तो इस मंजिल तो गुजर चुके हैं जिस चीज का वहम उन्हें पैदा होया हजूर के सामने उस जय कहीं रल के भी आवे ना तो साइया नाल गल ना कर सकते इल्म दे अंदर वो मकाम आ पढ़े लिखे दोस्त बैठे हो तुम आप दे हालात पढ़े ने अल्लाह ने आपको कितने इल्म तो नवाजिया जाहिरी भी और बातनी मेहरबानी और मालका कर दी जदों तू कह कुछ थोड़ा जहा पस मंजर दस दें
हजरत निजाम पाक जो आए ना जी दिल्ली तू साइया की खिदमत अम्मा पाक ने भेजा भी जाके बाबा जी की खिदमत रहना है तुसा तो जो आए फरमाया निजाम असा ते नहीं कबूल करना फरमाया हजूर क्यों फरमाया पहले बहसन वाले इलम तू तौबा करनी पड़ जे फकीर दी यूनिवर्सिटी च दाखिल होना है ना तो इत्थे ए नहीं चलना फरमाया हजूर मेरी तौबा जिवें मेरा साईं चले सो मैं उन चल सा पता चलिया इस गल तो तुहानू वाकया सुनाना मकसद नहीं कि तुहानू किस्सा सुना के चला जावां और खाना पूरी कर जावां मेरा सोना अल्लाह वालियां दी गल शान वालियां दी जिहड़ी गल हुंदी है वो गल भी आम गल न समझना उस गल विच बड़ी गल हुंदी है कई भटके तालिबान राह खुदा जिहड़े हुंदे नहीं इन्हां नूं पता नहीं हुंदा भटके वधे हुंदे उन्होंने राह ते पा छड्डदी अल्लाह वालियां दी गल किसे सियाणे ने गल कीती ना कि आम बंदे दा कलाम भी आम हुंदा है ते बादशाहां दा कलाम भी कलामां दा बादशाह हुंदा है रब भी फरीद दा जन्नत फरीद दी दुनिया दे विच सारी दौलत फरीद दी रब भी फरीद दा जन्नत फरीद दी दुनिया दे विच सारी दौलत फरीद दी हुन सस्ती जन्नत पाए गंज शकर को लो शकर को नो सस्ती जन्नत पाए गंज शकर को नो गंज शकर को नो पहले गंज शकर सिरिया सब मनदा हुन गंज शकर दे प्यारा रब मनदा पहले गंज शकर सब मनदा हुन गंज शकर ते प्यारा रब मनदा मुंह मंगिया मुरादा पाए गंज शकर कोलो गंज शकर कोलो मुंह मंगिया मुरादा पाए गंज शकर कोलो शकर को लो गंज शकर को लो तो मैं अर्ज कर रहे हैं कि ए हो जाए शाहबाज हजूर दी खिदमत विच रोटियां लवा के ले आंदे आने साबिर पाक बह के तकसीम कर दे आने हुण जिहड़े मैं नाल ले रहा जिन्हां पढ़िया है उलमा नूं मजा आना इस गल दा हजरत जमालुद्दीन हंस भी जिया जना दाड़ी नाल बौखर देंदा बाबा जी दे बूहे ते हजरत बदरुद्दीन इसहाक रहमतुल्ला अलैह जिया जना लकड़ियां चुनदा है हजूर दे आस्ताने ते ऐसी दरगाह ऐसा फैज दा आस्ताना के जिथे ऐसियां शख्स और ये तो बेशुमार ये तो मैं चंद नाम गिने बड़े बड़े अपने वक्त दे शाह सवार तरीकत लोग हजरत दे आस्ताने ते अपनी दाड़ी ते पलका नाल झाड़ू देंदे ओ शख्सियत ते ओ जना कमला उथू चलिया दिल्ली तू ते साईयां दे कोल आया हजूर दे कोले सब बैठे ने आप दे दीवाने और हजूर दे मस्ताने खिदमत दे अंदर मेरे भाई तो उसने आके सलाम अर्ज कीता सलाम करके ते बह गया ते अर्ज करदा है हजूर मैं कुछ सवाल लेके आया ते आप दी खिदमत विच पेश करने ने आपने फरमाया दसो उसने पांच सवाल हजरत गरीब नवाज दी बारगाह च हुज्जत दे तौर ते जिन्हों आदे ना साडे जबान च अड़ौणी ओ तो आया अड़ौणी दे इरादे नाल ही आ ना उत्थों चलिया वे मालकां नूं साईयां नूं इहदी कोई गल करसा वे जिहड़ी आप नूं ना औसी ते ये जेड़े मैंने आखदे बयान में तू उन्हां नाल जाके गल कर जदों ओ चुप कर गया ते मुड़ बरे सगीर च मेरा ही पहला नंबर है आप फरमाया जी पुछो उन्होंने सवाल कीते जो भी कीते पंज सवाल कीते हजरत ने हन कर
हाथ रख लिया ते मथे ते फिकर दी लकीर बना लिया। ए आम बंदे नू आम अकल नाल समझ नहीं आनी, थोड़ा जिहा टिल लाना पौना अगली गल दी समझ तां आउणी। औखी नहीं है गल, गल तां जटकी करदा वी तुहाडी जबान च पिया, पर कईआं नू समझ मुड़ वी नहीं आउंदी इस गल दी। हिंज करके हजूर मथे ते फिकर दी लकीर बना ली, जिवें बंदा फस नहीं जांदा, इंज समझावां तुहानू, फस जांदा जिवें बंदा ते समझ नहीं आ रही होंदी गल दी, इह हजूर दा अंदाज़ आ। साईं चुप होए, आप दा बेलिया चुप होना ते उहदा खुश होना, उहदा कि गल बन गई, जिहड़े इरादे नाल मैं आया सूं उह तां गल हो गई, पर उहदी खुशी मेरे भाईओ बड़ी आरज़ी साबित होई। हजूर गरीब नवाज हजरत खाजा निजामुद्दीन महबूब इलाही रज़ी अल्लाह तआला नूं कोल बैठे, आप बोले तो आपने फरमाया ओ मैं गुलाम बैठा, पहले मेरे नाल गल कर, मेरे शेख नाल गल बाद इच करें, मैं जो खादिम बैठा। मैं पढ़िया कि हजरत ने ना मिनटां च है जी, मिनटां च पहले तेरे सवाल दे जवाब, दुए दे, त्रीए दे, चौथे, जिवें कच्ची दा पहाड़ा हुंदा ना ते बाल पड़ छड्ड दे ने इक दूनी दूनी, इंज करके साईआं उहनां पंजां सवालां दे जवाब इंज दित्ते वे जिवें कोई बंदा पहली दे बाल नूं पढ़ांदा पिया हुंदा। ये कड़ी गल, अल्लाह अकबर। मैं पढ़िया जदों मालका ने यह जवाब दिता ना तो उहदे दिल दा बगीना होया, टुटा, आवाज बाबा जी रहमतुल्लाह अलैह दी समाअत ते आई, पर चुप हो गए साईं। उसने हजरत दे खादिम दी इल्म दी तारीफ की थी, पर सट तो डूगी लगी आई ना, सट डाढ़ी लगी। भाईओ छुट्टी लैके जो वग गया ना उसका जाना, ते हजरत गंजे शक्कर रदी अल्लाह तआला नूं जलाल कर फरमाया, निजाम जी हुजूर, फरमाया क्या हम इन सवालात के जवाबात नहीं जानते थे? फरमाया हुजूर आपके दरे दौलत से तो इल्म की खैरात बट रही है, और हम जैसे फकीर दामन फैला के खड़े हैं, आपके चेहरे का सदका हमें मिल रहा है, मेरे मुर्शिद क्यों नहीं जानते? हुजूर आप जानते थे। फरमाया जब तेरा पीर खामोश बैठा है तू क्यों बोला? फरमाया निजाम फरीद तो उस वक्त भी देख रहा था जब वो दिल्ली से ये कह के चला था मैं फरीद को भी देख लूंगा। फरमाया तुम्हें इल्म होना चाहिए कि फकीर तो इसलिए बैठा होता है कि टूटे दिलों को जोड़ दे, वो जो चला था फरीद को शिकस्त देने। फरमाया मैं तो इसीलिए बैठा था कि वो ये आए और ये समझ के चला जाए कि फरीद को कुछ नहीं आता, और वो इसी खुशी में चला जाता और ये कहता जाता कि फरीद को भी मैंने हरा दिया, फरीद को भी मैंने शिकस्त दे दी। फरमाया ये कहता वो जाता लेकिन फकीर की मजलिस से खुश होके तो जाता, उदास होके तो ना जाता, रंजीदा होके तो ना जाता। मेरे भाई इसका नाम है दुर्वेशी। इल्म दिया बहुत सारे लोग ऐसे अल्लाह वालों के हजूर वेखे ने जिन्हों का हाल ऐसा भैड़ा होता है, पर कुर्बान मन्या वेख के जान के सब कुछ वेख के समझ के सब कुछ जान दे होया इंज दी पर्दापोशी करते ने, इंज दा करम करते ने वे जिवें ओ मारे ने ते ओ नथ उच्चे ने। ए अल्लाह वालियां दा अंदाज है मेरा सुन। जो बिना में फरीद ने फरीद लेता है जन्नतों की नवीद लेता है जो बिना में फरीद फरमाया।
हुजूर गलती हो गई। फरमाया उस वक्त तक तेरे ते राजी नहीं होना जब तक वो राजी ना होया। हजरत ख्वाजा निजामुद्दीन नु तो अपनी तरीकत दे लाले पै गए, जिन्हों आदे ना कि वक्त पै गया, कीती करती यार नाराज हो गया, मुर्शिद नाराज हो गया, ये साई नाराज हो गए, हाथ पैर जिन्हों आदे ना साड़ी जबान च पै गए, भुल गए, टुर पे ढूंढन ढूंढते ढूंढते हजरत ख्वाजा साहब जितियां भी याद न रही, ढूंढते ढूंढते एक सराय च पहुंचे ते वेख्या ते फजीउद्दीन सुत्ता पिया। आपने पहचानिया ते अंदाज वेखना निजाम पाक दा, ओ निजामुद्दीन है दिल्ली दा बादशाह तड़पदा है, या एक बारी आ जाओ ते या आके ज़ियारत दा मौका दो। फरमाया ना तेरे जै दे बूहे ते जाना है ते ना तेरे जै नूं आवण दी इजाजत है, ओ निजाम है। दिल्ली दा बादशाह आखे हमला करना है, को हाकिम दा नाम मेरे ज़हन तो उतर गया, तो हजूर दा बड़ा मशहूर एक जुमला है, हमला कर देना मशहूर दूर मर गया थले खैमा ला के बैठा ना उतू छतीर डे उस थले दबी जो तो साइया फरमाया उस आख्या मैं पढ़ाया फरमाया अजे नहीं अपड़दा अजे दिल्ली दूर मोहे अपने ही रंग में रंग दो मोहे अपने ही रंग में रंग दो साइया नु वेख के जिवें मैं पहले गल की थी ना सट ते डूगी लगी हुई आई ना आकड़ जा मुआ ते ख्वाजा साहब फट के ते इस्तरी कर छोड़िया उन्हें ख्वाजा निजाम पाक ने अख खुली उस उठ के बैठा उठद साइया की तारीफ शुरू कर दी आखन लगा जी सुभान अल्लाह जी हजूर तो क्या इलम है क्या तुसा जवाब दिते ने क्या तुसा जनाब अच्छे अंदाज जनाब मैनू कायल किया आप फरमाया यार बस कर मेरे इलम रान दे मेरे इलम रान दे मेरी हाजिर जवाबिया हजूर इन क्यों पे आख दे आप फरमाया उस बोलन यार रुसा छड़िया वो सारे इलम तो उस पढ़े हो यार पर ए इलम तलब दया फकीर की बारगाह चु एक किताबा च तलब दान होया सारा कुछ पढ़िया उदे इलम च खुद उन्होंने समझ नहीं वे मैं जुर्म ए इस कीता केड़ा जुर्म है उस आखिया जी मैं तुहाडे ते सवाल किते ने तुसा जवाब दिता है ते जुर्म केड़ा है फरमाया जुर्म ए वे यार इस तू रुठा पिया है वे तेरे सवालों के जवाब क्यों दिते ने तू जिवें आया है तू इहो आखदा जावे आवे फरीद नूं कुछ नहीं आउंदा जो ये गल सुनी ना ते आने तड़ी गए उस ते सिर झुक गए उस ते ढा निकली आदाए निजाम मोड़ हुण इंज नहीं हुण कुत्ता बना फरीद दा गल पटका पा हुण अख नहीं वेखण वाली यार नु सिद्धे होके हुण झुका के उस ते दर ते जे लै जाणा ही ते उस ते दर दा कुत्ता बना पढ़ने दा न मान करी तू ते ना आखी मैं पढ़िया ओ कहान जबार कहान मत्ता रोड़ देवी दूध कड़े जितने जितने हर कोई खे ते तुहार खेड फकीरा ओ जिते का मुल्क कोटी पैदा ते हारे दा मुल हीरा ओ जिते का मुल्क कोटी
तिहारे दा मुलही बड़ी तवील भी की जा सकती जिवे मैं अर्ज किया भाई इख्तिसार करना मेरे भाई ये जिंदगी गुजारो याद रखो आप हजरात बड़े साहिब फहम हो बड़े लिखे दोस्तों मदीने के ताजदार ने फरमाया कि बरोज़े कयामत सब तो भारा जड़ा अमल होएगा वो इंसान दे आदमी दे अखलाक होंगे जड़ा सब तो भारा तोल तुल सी ना वो अखलाक दा तोल तुलना है हो सके ते अपने किरदार नू अपनी जुबान नू अपने रिश्तेदारां दे नाल अपने भाइयां दे नाल दोस्त अहबाब दे नाल अच्छा बना के रखो खास तौर ते अपने पड़ोसी और अपने तो नीवें दे नाल अगर चाहते हो कि तुहाडी खैर होवे एक ए बात याद रखो ते दूई जिथे तुहाडी निस्बत है मेरे भाईओ उस जा तू हलना ना दर ना छड़ना मालकां दा जेड़े दर छड़दे ने और दर बदर जांदे ने याद रखना वो सारे हमेशा ही दर बदर रहंदे ने जिला दर मुर्शद दा छड़या ते ओ रहण सदा दे रोगी जेड़ी बकरी इजड़ों विछड़े ओ रहंदी बग्याला बाकी लालची इंसान पैसे दे लालच पिछे इज्जत दे लालच लालच पिछे शोहरत दे लालच पिछे जिहड़े दौड़दे ने महबूबां दा दर छड़ के याद रखना ना मुरादी उन्हां दा मुकद्दर है। हजरत पीर साईं साढ़े दादा मुर्शिद ने एक बात लिखी कि एक कुत्ता ते नहर किनारे जा रहा मुँह च हड्डी पाई हुई आ गल दी समझ आ रही नहर किनारे वेंदा पिया ते कुत्ते दे अपने मुँह च हड्डी आ ते नहर दे नाल नहिं करके भजदा वे अचानक विच पानी दे नजर पई उस आखन लगा ओ भी हड्डी लई जांदा होवे ते दे कोल खो न लवां भौक मारी उस ते उद्दू करके विच जंप मारे उस ते अपनी हड्डी भी विच नार दे जा पई उस ते मुड़ परेशान हो गया भी ये की बनया ना ओ ते ना ए याद रखना जेड़े इस कैफियत दे अंदर लोग होंदे ने ओ बदनसीब होंदे ने फिर मालका ने एक मकाम ते फरमाया एक होर कुत्ता ते हड्डी नु खावण लगा ओनु जदों चबाए उस ना ते ओ जड़ जाके हड्डी लग गई उस कुत्ते दे अपने ते विचो खून निकले उस ते बड़े चस्के लैके ओनु चट्टण लग पे आखण लगा बड़ी मजेदार हड्डी है इहना सू पता वे खून अपना ही है। लालची आदमी अल्लाह पाक दी अता ते राजी ना रहण वाला इंसान और महबूबां दा शुक्र न करण वाला आदमी इहदे उत्ते बड़ी तवील गुफ्तगु मैं कर सकना औलिया अल्लाह दे अहवाल जो असा पढ़े समझे लेकिन भाई जिस तरह मैं अर्ज किया जो समझने का इरादा हो तो एक दो गल्लां ही बड़ी आउंदियां ने जी नहीं तो इस तौर सर्दी वही सारी रात बाई रखिए तो बाद जिम्मे अस तो हम दुआ करके उठ जिस अगर आप साहब उन्होंने बहाना हो भावे बाई रखे तो मुड़ भावे आपस एक दूए ने सुना सुना के जो मर्जी थोड़ा दिल हो लेकिन एक गल याद रखो जी गल चंगी लगे मेरा सुना वो कीमती गौहर जोड़ा है वो अपने सीने में अपने दिल में जगह दी करो तो कोशिश करो उस पर अमल करो अल्लाह ताला फिर भाई इमी अब्दुल्ले के इन्हां दी खिदमत चूंकि उस तो थले तो किसी का ना लवी है तो मैं लम्मी लिस्ट है मी अब्दुल्ले ते गल मुका छोड़िए तो वही गल चंगी है उत्थे ये जितने भी हैं ना जो खिदमत की थी अपनी तौफीक के मुताबिक लंगर शरीफ का एहतमाम किया खर्च किया अल्लाह इन्हां दी मुहब्बत ए खिदमत सुनिए गुलाम ये हुण बस कीती बैठे ने हुण अब हजरत खाजर साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह दा बड़ा मारूफ वाकया आप ने सुनया लेकिन अल्लाह वालियां दी गुफ्तगू जदों ही कीती वञे हर वारी नूर हुंदा है उहनां दी गल च फैज़ है उहनां दे जिक्र च फैज़ है उस बरकत दे तौर ते फकीर अर्ज कर रहा है। हजरत ख्वाजा गुलाम फरीद रहमतुल्लाह अलैह दे बारे में पढ़िया कोट मिठण वाले कि आप गरीब नवाज दे जमाने दे विच एक मस्त मजजूबा उहदे कोलों नेड़े हो के मौलाना जिहड़ा बंदा ही लग्या ना करीब तू वह मस्त उहदा हिंज करके पल्लू नप लैंदा पल्लू हिंज करके
ते छड़ना रोक लेना यानी पल्लू नप के कमीज दैन करके आखना ईद कद्दा ईद कद्दा सर की जबान बोलता ईद कद्दा तो समझना सारे भी कमला है हर किसी आवन जावन आ पुछता रहा लोग पल्लू छुड़ा के ना नस जाना वग जाना एक दिन ख्वाजा साहब गरीब नवाज उसके कोलू लगे तो ख्वाजा साहब का पल्लू नप लिया गरीब नवाज ख्वाजा गुलाम फरीद रहमतुल्लाह अलैह दा पल्लू पकड़ के ते साईयाल वेख के आदा ईद कद्दा ते मालकां दे जदों कामिल दे हथी आ गया ना मुड़ कोई गल आम तो नहीं ना कामिल दे हथ आया ते मालकां ने दिल वाले नजर करके ते फरमाया यार मिले जद्दा यार मिले जद्दा जो उस गल सुनी ना ते पहली बारी नजर दा कमाल आ कल्ब विचु हलिया बोटी बोटी वजूद दी हली ते आदा यार मिले कद्दा हजूर फिर उसके कल्ब ते नजर की थी ते आपने फरमाया मैं मरे जद्दा फिर उसे कैफियत चादा है मैं मरे कद्दा आपने कल्ब ते वल तवज्जो करके फरमाया यार तक्के जद्दा जदों यार तक लवे ते उदो ईद हो जाती है उदो मैं मर जाती है उदो सभे मतलब हासिल हो जाते ने मेरे भाई हजरत सुल्तान अरफी नहीं फरमाया जो यार ने तकिया कामिल मुर्शिद ने एक नजर दे नाल ही सारे मतलब पूरे हो गए अल्लाह पाक रहमत दी नजर फरमाए वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। ਤੁਸੀਂ ਭਾਈ ਨਾ ਮੈਂ ਆਏ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਉਲਮਾਇ ਕਰਾਮ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਜੋ ਹੈ ਅੱਛਾ ਸਰ ਜ਼ਰਤ ਵਾਸਤੇ ਹੀ ਆਏ ਮੇਰੇ ਸੁਣੋ ਅੱਲਾਹ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ ਕਰੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਇਲਮ ਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਬਾਗ ਲਾਏ ਦਾ ਨਾਮ ਬੋਲਦੇ ਹੋ ਆਵੇ ਕਲਾ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولا جان رحمت پہلا کو سلام شمع بزم ہدایت پہلا کو سلام شمع بزم ہدایت پہلا ہر ہر ادا سنت مصطفیٰ جن کی ہر ہر ادا سنت مصطفیٰ جن کی ہر ہر ادا سنت مصطفیٰ ایسے پیرے تری پہلا کو سلام مصطفیٰ جان رحمت پہلا کو سلام شمع بزم ہدایت الصلاۃ والسلام علیکم
مالک رحمت کی نظر فرما میرا آمین اللہ قبول فرما اللہم ربنا تمام پیر بھائی تمام دوست احباب جتنے بھی آئے ہو اپنی اپنی جگہ دیتے تشریف رکھو لنگر شریف دا وافر مقدار دنال انتظام ہے تمام پیر بھائی تمام دوست احباب جتنے بھی پنڈ تو دور تو نزدیک تو تشریف لے آئے ہو تمام دوست احباب اپنی اپنی جگہ دیتے تشریف رکھو لنگر شریف دا اہتمام ہے چائے دا بھی انتظام ہے تمام دوست احباب چائے پی کے لنگر شریف لے کے تو پھر جانا ہے